आपने कभी सोचा है कि प्लेन के इंजन का टेस्ट कितना डेंजरस होता है? उसके सामने खड़े रहना मतलब रियल लाइफ फैन मोड। इतना पावरफुल है कि अगर आप उसके पास गए तो आप सुपरमैन की तरह उड़ सकते हैं। और ऑक्सीजन मास्क, ये सिर्फ 12 टू 15 मिनट तक ही काम करता है। मतलब मास्क लगा के आप सोच रहे होंगे भाग गए, पार पायलट सोच रहा होगा अब बस 15 मिनट में जमीन मिल जाए। और क्या आपने नोटिस किया है कि पायलट और कोपायलट अलग अलग खाना खाते हैं? अगर एक का खाना खराब हो गया तो दूसरा प्लेन टू उड़ा सके। लैंडिंग पे जैब लॉग क्लैप करते हैं तो वो पायलट की स्किल के लिए नहीं, बल्कि ये कहने के लिए होता है थैंक गॉड जिंदा उतर गए। और प्लेन के बाथरूम का फ्लश, वो तो जैसे ब्लैक होल एक्टिवेट हो गया। वैक्यूम फ्लश सिस्टम से सब कुछ खींच लेता है। आप फ्लश करें और बाथरूम बोले गुड बाय, हैव अ नाइस फ्लाइट, डू सब्सक्राइब।